झिलमिल और कुमकुम चिड़िया दोनों सगी बहनें थीं। झिलमिल मेहनती थी लेकिन कुमकुम लालची थी। दोनों एक दिन पेड़ की डाल पे बैठी थी। कुमकुम, मैं सोच रही थी कि हमें खेती करनी चाहिए जिससे हमें गुजर बसर हो सके और हमें दाने की तलाश में बाहर नहीं जाना पड़े। बहन, तुम सही कह रही हो, लेकिन हम खेती करेंगे किस चीज की? हमें तो खेती करना भी नहीं आता, तो हम कैसे करेंगे? उसकी चिंता मत कर, हम बाज चाचा से जाकर पूछ लेंगे। उन्हें बहुत अच्छी खेती करनी आती है। बात तो सही कह रही है। चल, हम बाज चाचा के पास चलते हैं। दोनों उड़कर हरिया बाज के पास पहुंच जाता है। हरिया अपना काम कर रहा था। बाज चाचा, तुम क्या कर रहे हो? कुछ नहीं, बस खेती का ही काम कर रहा था। ऐसी दवाई बना रहा था कि फसलों में कीड़ा ना लगे और मेरी फसल बहुत अच्छी हो जाए। लेकिन ये तो बहुत अच्छी बात है। फसलों में कीड़ा लगेगा तभी तो हमें कीड़े खाने के लिए मिलेंगे। तुम तो बच्ची हो, बच्चे ही रहोगी। तुमको तो बस खाने के ही पड़ी रहती है। अरे ये कीड़े तो हम एक दिन में खाकर खत्म कर देंगे, लेकिन हमें जिंदा रहने के लिए खेती करनी पड़ेगी ना, ताकि हम बरसात के मौसम में आराम से बैठकर खा सके। चाचा, तुम्हारी बात बिल्कुल सही है। हम इसी काम से तुम्हारे पास आए थे। अच्छा, कौन सा काम था तुम दोनों छोटी चिड़िया को? चाचा, हम भी चाहते हैं कि खेती करें, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है किस चीज की खेती करें। हा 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 हा। अरे तुम दोनों की खेती करने की क्या जरूरत है? तुम दोनों मेरे यहाँ से ही दाना पानी लेकर चले जाना। चाचा, हम भी मेहनत करना सीखना चाहते हैं। तुम दोनों एक काम करो, मेरे पास मटर के कुछ दाने रखे हुए हैं, तुम लोग दोनों मटर की खेती कर लो। हरिया उनको खेती के बारे में सब बता देता है। अपने घर के पास आ जाती है। यह जगह बहुत अच्छी है खेती करने के लिए। हमें इसी जगह पर खेती करनी चाहिए। कुमकुम लालची किस्म की तो थी ही। वो कुछ सोच कर बोलती है, नहीं नहीं, ये तो मेरे घोंसले से बहुत दूर हो जाएगा। तुम ऐसा करो, मेरे घोंसले के पास खेत बना लो। मैं वहाँ से अपनी निगरानी भी करती रहूंगी। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा रहेगा। दोनों चिड़िया मेहनत करके खेत बनाते हैं, उसमें मटर उगाती है। कुछ ही दिनों में मटर उग जाते हैं। बहन, हमारी फसल तो बहुत अच्छी हो गई है। देखो, कितने सारे मटर लगे हुए हैं। अब हमें दाना चुगने के लिए इधर उधर नहीं जाना पड़ेगा। मटर के पकते ही हम मटर का बंटवारा कर लेंगे। हाँ बहन, तुम सही कह रही हो। मटर के पकते ही हम इसका बंटवारा कर लेंगे। दोनों चिड़िया रात में अपने अपने घोंसले में सोने जाती है। तब कुमकुम सोचती है, अगर मटर का बंटवारा हुआ तो हमें बराबर बराबर मटर मिलेंगे। क्यों ना मैं ऐसा करूं कि झिलमिल से छुपकर पहले से ही थोड़े मटर अपने घोंसले में लाकर रख लूं। वो ये सोचकर खेत की तरफ जाती है और रात में मटर के कच्चे दाने उठाकर अपने घोंसले में रखने लगती है। रात भर वो यही करती रहती है, जिससे बहुत सारे मटर के दाने इकट्ठे हो जाते हैं। अगली सुबह, ये हमारे खेत की फसल किसने बर्बाद कर दी है? ऐसा लगता है कि कोई मटर चुरा कर ले गया हो। बहन, होगा कोई जलनखोर, पर तू इतनी उदास ना हो। जिसका नसीब का होगा वो ले गया। कुछ दिनों बाद दोनों चिड़िया खेत पर जाती है। अब मटर भी पक गए हैं, अब हमें बंटवारा कर लेना चाहिए। हाँ बहन, तू सही कह रही है। दोनों मटर बांट लेते हैं। झिलमिल अपने घोंसले में आकर कहती है, कितनी मेहनत से हमने मटर उगाई थी, लेकिन ना जाने किसने चोरी कर ली। खैर जो भी हो, मुझे जितनी मटर मिली है उतनी काफी है। कुमकुम अपने घोंसले में बैठकर सोचती है, मैंने झिलमिल को पागल बना दिया और उससे ज्यादा मटर हासिल कर ली। अब मुझे पूरे साल कुछ भी करने की जरूरत नहीं रहेगी। लेकिन कुछ दिन बाद उसके हरे मटर खराब हो गए थे, जिस वजह से सूखे मटर भी खराब हो गए और देखते देखते सारे मटर खराब हो गए। अब वो बैठकर रोने लगी।
झिलमिल उसके पास आई। बहन क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? बहन मेरे सारे मटर के दाने खराब हो गए हैं। लेकिन मेरे सारे मटर के दाने सही है, तेरे मटर के दानों को क्या हुआ? मैंने लालच में आकर उस रात हरे मटर के हरे दाने चुरा कर रख लिए थे। ठीक से नहीं पके होने की वजह से वो मटर के दाने खराब होने लगे और बाद में हरे मटर के दाने के साथ साथ सूखे मटर के दाने भी खराब हो गए। मेरा लालच किसी काम नहीं आया। मैं तो भूखी मर जाऊंगी, एक भी मटर का दाना नहीं बचा। तुझे अपनी गलती का एहसास तो हुआ, और हाँ, लालच करना बिल्कुल सही बात नहीं है। तू चिंता मत कर, मेरे मटर के दाने में से आधे मटर तू ले ले। बहन मैंने तुम्हारे साथ धोखा किया, फिर भी तुमने मेरी इतनी मदद की, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। कोई बात नहीं, कम से कम तेरे लालच की आदत तो दूर हो गई। हम फिर से खेती कर लेंगे और साथ साथ रहेंगे। और फिर दोनों चिड़िया हंसते हंसते गले लग जाते हैं।